अच्छा सुनो पबजी बेटा। कितनी बार बोला है मेरा नाम टेंजी है। डैन जी ये बोला था मैंने। अब क्या काम है? अब तुम्हें ट्रेनिंग का सबसे मुश्किल हिस्सा परफॉर्म करना है। क्या परफॉर्म करना है बताओ। तुम्हें अपने बूटी में बूट रख कर झुक के पूरे गांव के 106 चक्कर लगाने पड़ेंगे। 106 थोड़ा आपने कम नहीं बोल दिया? चल हट, लैट्रिन की शक्ल के, मैं नहीं कर रहा। अगर नहीं किया तो नहीं किया तो? माँ की माँ को भूल जाओ। अरे पहले बोलना चाहिए था ना कि माँ की माँ के लिए है। वैसे आप बहुत हैंडसम दिखते हो।